हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप। स्वागत है आपका मेरे चैनल पे सनशाइन विद संग। दोस्तों मैं हूं संगीता। तो आज जो हम लोग क्लास बताने जा रहे हैं वो क्रिम्पिंग की क्लास है। और क्रिम्पिंग हेयर्स में कितना ज़रूरी है। जब हम लोग हेयर स्टाइल करते हैं तो हमें क्रिम्पिंग बालों में करना मस्ट हो जाता है। एक तो आपकी हेयर स्टाइल बनती अच्छी है, और कभी कभी क्या होता है हमारा जो क्लाइंट होता है उसके बाल इतने पतले होते हैं कि वो हमें हेयर स्टाइल करने में दिक्कत होती है। तो हम जब क्रिम्पिंग कर लेते हैं तो हमारा बाल जो है वो बाउंसी हो जाता है, बालों में एक शाइनिंग आ जाती है। उसके बाद हम लोग अच्छे से हेयर स्टाइल कर सकते हैं। तो आज जो मैं क्रिम्पिंग करने जा रही हूँ वो पीहू की करने जा रही हूँ। इसका बाल जो है वो काफ़ी अच्छा है। तो बाल तो घना है लेकिन हमें क्रिम्पिंग बताना, तो मैंने कहा चलो तुम्हारे बालों पे बता देते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कैसे करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मेरी क्रिम्पिंग की मशीन है उसमें जो है यहाँ से आप अंदर से ऑन ऑफ कर सकते हो। ऑन ऑफ क्या है, यहाँ से आप डायरेक्ट प्लग लगा के ये ऑन हो जाती है। और यहाँ से आपको 160 डिग्री, 180, 200 और 220 आप इसको टेम्परेचर पे रख सकते हो। तो मैं हमेशा इसको 160 पे ही करके क्रिम्पिंग करूँगी। और इधर से ऑन ऑफ नहीं होता, वो डायरेक्ट आपको प्लग हटा के ही करना पड़ेगा। तो अगर 180 पे भी रखते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको बाल पे जब आप लगाते हो तो आपको ये ध्यान रखना है कि बहुत देर तक इसको नहीं लगाना, अदरवाइज़ आपका जो बाल है वो जल सकता है। तो बहुत ही केयरफुली ये काम करना पड़ता है टेलकॉम। चलिए आइए देखते हैं किस तरीके से करना है। पकड़ो इसको। तो ये काफ़ी अभी 5 मिनट ही मैंने इसको लगाया था और ये बहुत जल्दी जो है वो हीट हो जाता है। आजकल वैसे फैशन में जो है वो कई लोग पूरे बालों में भी क्रिम्पिंग कराते हैं और थोड़ा सा क्रिम करके फिर बीच में गैप करके उस तरीके से भी करते हैं, तो वो लुक भी बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे अगर हमें आगे की स्टाइल करनी है तो उसको हम लोग ईयर टू ईयर पार्टिंग कर लेंगे। सेक्शन क्लिप देती पड़ती। और ईयर टू ईयर पार्टिंग करने के बाद ऊपर वाली लेयर इस तरीके से आप टेलकॉम से लोगे और इसको हम लोग थोड़ा साइड करो, थोड़ा साइड नीचे की तरफ करो, फिर थोड़ा नीचे करो। थोड़ा सा आपको इस साइड से दबाना है। थोड़ी सी मशीन क्या होती है वो गर्म हो जाती है, तो आप एक हैंकी के थ्रू इसको वो कर सकते हो। एक हैंकी को गर्म हो जाएगा। फटाफट आपका ये देखिए लेयर कितना अच्छा आया है। और ये क्रीम आपका जब तक आप बालों को वॉश नहीं करोगे तब तक आपका क्रिम्प रहेगा। एक लेयर जब आपकी हो जाती है तो आप उसको उस साइड कर दीजिए और फिर से एक लेयर ले लेंगे। थोड़ा इस साइड रखो पीऊ बाल। मेरा हाथ आ रहा है सर, मुझे लग रहा है। थोड़ा सा अच्छा रखो।
दबाते जाएंगे और उसको थोड़ा सा नीचे खिसकाते जाएंगे तो आपके ये पूरे हेयर्स में आ जाएगा। जब हमें हेयर स्टाइल करनी है तो हमें गैप नहीं देना है, पूरे बाल पे करना है। और बहुत ज़्यादा रूट पे टच भी नहीं करना है। कभी कभी क्या होता है, सीखने वाली लड़कियों से ये मिस्टेक हो जाती है। ये वाला बाल एक लेयर और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा जो है वो इस साइड इनका क्रिम्प हो गया है। जब आप इसमें हेयर स्टाइल बनाते हो तो काफ़ी बाउंसी आपका हेयर स्टाइल बनता है इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, इस साइड का मीन्स इनका लेफ्ट साइड कंप्लीट हो चुका है क्रिम्पिंग, और राइट साइड का प्रगति कर रही है। साइड का जो है वो प्रैक्टिस कर रही हैं, और फिर बैक साइड पे हमें गैपिंग देके जो करना है वो फिर मैं अभी आपको बताऊंगी। तो बहुत ही अच्छा लुक लगता है। आजकल जो है लड़कियां जब रेडी होती हैं तो उनकी ये डिमांड रहती है कि आप मेरा बाल जो है वो ओपन रखिएगा और क्रिम्प कर दीजिएगा गैप दे देके। और कई तो पूरे बालों पे करवा लेती हैं, तो जिनके पतले बाल होते हैं उनके ऊपर क्रिम्पिंग बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है, क्योंकि बाल उनका इतना घना लगने लगता है कि लगता है कि बाल मतलब काफ़ी सारा है। छोटे छोटे बाल भी हैं। ये रतन नहीं है, रतन। कौन से वहाँ इसका अगर पप बनाया जाए फिर होगा। मम्मी पप नहीं पसंद है तो बड़ा भयंकर पप आएगा। ये देखिए, ये देखिए इनका पप नहीं आएगा। चिड़िया का घोंसला नहीं होता जैसे, ये देखो। हाँ ऐसे बना चिड़िया का घोंसला लीजिए। पीछे वाला। चलिए बाल अपने आगे करो, आगे रखो। ये नकली बाल लग रहा है एकदम। नकली तो लगते हैं।
बैक साइड हमें थोड़ा सा क्रिम्प करना है, बीच में हमें थोड़ा सा गैप देना है, मीन्स फ्लैट, और उसके बाद फिर से क्रिम्प, फिर से गैप देंगे और फिर से क्रिम्प करेंगे। जल्दी खाइए। ये देखिए, ये जो है काफ़ी अच्छा लगता है और बहुत ही जल्दी आपका, केवल आपको ऊपर वाले बालों पे करना है, नीचे वाले बालों पे नहीं करना है। अगर आप नीचे वाले बालों पे भी करोगे तो ये इतने ज़्यादा बाउंसी हो जाएंगे कि बहुत ज़्यादा पीछे हो गए। घोंसला जैसा लगेगा। एक मिनट, ये थोड़ा थोड़ा किया है क्या? अलग डिजाइन वाला इस पे ना, हाँ डिजाइन लगाना। इस पे उस पे ज़्यादा उभरा है, ये बाल ज़्यादा मोटा हो गया था ना, जितना मोटा हो जाएगा ना उसमें कम आता है। लेकिन सही लग रहा है डिजाइन है एक ही जैसा हो फिर। टेम्परेचर कम कर देते हैं ना। बस हो गया। हो गया। पीछे देखो, डिजाइन बनाया है ना। देखो काम करता है। मांग से पहले निकाला। नहीं झाड़ने नहीं बेटा, दिखा रही हूँ। चलो ये देखिए, इस तरीके से ये डिज़ाइन आ जाएगी गैप देते हुए। वाह, लग रहा बहुत नकली अच्छा है। आया, नकली हेयर लग रहा है। नकली है, डिज़ाइन बढ़िया आ गई है। इसको दिखा दो ना। तो फ्रेंड्स, अभी जो आपने वीडियो देखा तो कितना इजी वे में आप क्रिम्पिंग घर पे भी कर सकते हो। और सबसे पहले हमें क्या करना है, बालों को एकदम पूरे अच्छे से बालों को ड्राई कर लेना है। बिल्कुल भी आपका बाल जो है वो गीला नहीं होना चाहिए, और उस पर हमें हल्का सा सीरम अप्लाई करना है और उसके बाद ही हमें क्रिम्पिंग करनी है। तो बहुत ही इजी वे में आप घर पे भी कर सकते हो और बिल्कुल भी आपके बालों को नुकसान नहीं पहुंचेगा अगर आप इस तरीके से करते हो कम हीट पे। और एकदम आपको मतलब 220 की टेम्परेचर पे बिल्कुल भी मत करिएगा, आपका बाल जो है वो जल सकता है। तो हमेशा मिड टेम्परेचर पे ही आपको करना चाहिए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।